রড বোঝায় ট্রাক নিয়ে পালাতে গিয়ে দুর্ঘটনার কবলে পড়লো ছোট ভাই অভিযোগ দাদার জানা যায় গতকাল অর্থাৎ বুধবার আসানসোলের কুলটি থানা নিয়মির অন্তর্গত নিয়ামতপুরের শান্তিনগরের বাসিন্দা বিনয় শর্মার ছোট ভাই সঞ্জয় শর্মা বাড়িতে ঝগড়া করে তারপর বাড়ি থেকে বেরিয়ে যায় সে ট্রাকটি নিয়ে যাওয়ার সময় এই দুর্ঘটনাটি ঘটে আজ বৃহস্পতিবার সকালে বিনয় শর্মা অভিযোগ করেন তার ছোট ভাই ট্রাক থেকে এক কুইন্টাল রড বিক্রি করে দিয়েছে এরপর ট্রাক নিয়ে পাড়াতে গিয়ে এই কাণ্ড করেছে ঘটনার অভিযোগ করা হয়েছে নিয়ামতপুর ফাঁড়িতে ঘটনার খবর পেয়ে ঘটনাস্থলে ছুটে আসে নিয়ামতপুর ফাঁড়ির পুলিশ জানা যায় ওই ট্রাকটি এসে একটি চার চাকা গাড়িতে ধাক্কা মারে এবং পাশে দুটি বাড়ির সামান্য ক্ষতিগ্রস্ত হয় সাথে ড্রেন ভেঙে ট্রাকের চাকা ঢুকে যায় যার ফলে বড় দুর্ঘটনা থেকে রক্ষা পায় ট্রাক এবং ট্রাকের চালক এই প্রসঙ্গে সঞ্জয় শর্মার দাদা বিজয় শর্মা কি জানাচ্ছেন আসুন শুনে নি गाड़ी गाड़ी रात में खड़ा था गाड़ी हम घर में सोए हुए थे नियामतपुर बाजार में ही बगल भी खड़ा था अच्छा रात को ही कोई, -कोई दुश्मनी माने के चक्कर में गाड़ी ठोका है वही है संजय शर्मा वही किया है सर रात में झमेला किया है घर में अपना वाइफ को मार रहा था अपना मार को मारू के थाना वाला गया घर घर से भाग गया भा, गा, वो बोला कहाँ भाग गया भाग भागने के बाद ये आया मेरा गाड़ी स्ट किया वही किया है मेरा भाई है छोटा भाई तो अभी सर गाड़ी में सर जा रहा था माल भी माल भी बेचा है सर मेरा गाड़ी में माल भी रड भी बेचा है सर नुकसान भी किया है मेरा गिफ्ट था सब भेले का भागा है एक टन आप पुलिस को खबर दिया चार चा का गाड़ी मालिक राहुल अग्रवाल की चला से न सुन सुने नी पता नहीं सर हम आए सुबह हमको बोला गया कि आपका गाड़ी में देखिए डैमेज है हम यहाँ आए दुकान के सामने मेरा गाड़ी खड़ा रहता है कौन गाड़ी है आपका मेरा ये वाला क्रिया कैरेंस व्हाइट कलर का व्हाइट कलर का ये गाड़ी मेरा हमेशा यहाँ पे रात को खड़ा करते हैं दुकान है मेरा इसके आगे हम पार्किंग करते हैं हमको सुबह पहले बोला गया आपके गाड़ी में देखे डैमेज है हम यहाँ आए तो हम ये सिचुएशन देखे गाड़ी का है जो गाड़ी मेरा पीछे से ठोक के डैमेज किया करें तो हाँ मकान का टूटा है ड्रेन टूटा है चक्का ड्रेन में है दीवार टूटा हुआ दिख रहा है सब संगे संग ड्राइवर आया यहाँ पे कि ये गाड़ी कैसे हुआ मतलब अनजान बन के आया उसको लगा कि कोई कुछ नहीं बोलेगा उसको हम डायरेक्ट बाबू पास ले गए थाना ले गए थाना से सब लोग आए हैं वो अपना आगे वेरिफिकेशन कर हैं। আসানসোল থেকে সন্তোষ মনলের রিপোর্ট পাবলিক টাইমস